हेलो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं कि टेक्नो इंडस्ट्री जो कि मुंडका इंडस्ट्रियल दिल्ली में है, वो यह कंप्रेसर मैन्युफैक्चरिंग करती है। और भी टाइप की मशीन जो है मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, जैसे कि सैंड ब्लास्टिंग मशीन और हॉपर, सैंड ब्लास्टिंग हॉपर, ऑटोमेटिक, नॉन ऑटोमेटिक, और आपका इसमें स्क्रू कंप्रेसर भी आता है, इंडस्ट्रियल कंप्रेसर भी आता है, जो कि टेक्नो इंडस्ट्री द्वारा आपको प्रोवाइड किया जाता है। और अभी ये जो कंप्रेसर तैयार हो रहा है जनरली आरसीसी ब्रेकिंग के लिए यूज़ किया जाता है, रोड सफाई के लिए यूज़ किया जाता है, और आपका क्या बोलते हैं जो कि सैंड ब्लास्ट मशीन जो हॉपर आप इस पर फिट करके चलाते हो उसके लिए यूज़ किया जाता है। ये पीटीओ शाफ्ट के थ्रू चलता है। आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में ये मशीन आपको बहुत ही बेस्ट डील मिल जाएगी। और यहाँ पे पेंट का जो 2 स्टेप होता है, पहला प्राइमर और दूसरा पेंट। तो इसमें प्राइमर का लेयरिंग दिया जा रहा है और उसके बाद जो पेंट होगा वो ऑन डिमांड पार्टी के हिसाब से ये किया जाएगा। पार्टी जिस कलर को बोलती है वो कलर करके दिया जाता है। और बाकी आप देख सकते हैं इसमें कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाता है पार्टी के साथ कि जैसे तैसे करके आपको पेंट वेंट मार के आपको दे दिया जाए। आप जल्द से जल्द ऑर्डर कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है 7428286808। आप इस पर व्हाट्सअप करें, मैसेज करें, कॉल करें और इस मशीन का नॉलेज लें। और अगर आपको रिक्वायरमेंट हो तो आप उनको ऑर्डर दे सकते हैं। थैंक यू गाइस।